अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है सर आपका? कैसर इकबाल। और कहाँ से आए हैं आप? मैं सर सुबह शाह तहसील कलर सैदा से। अच्छा, तो मसला क्या था आपका? मेरा L4 L5 और S1 का था और साथ में टेल बोन का भी इशू था। ठीक है, और इसका आपने ट्रीटमेंट कराया पहले? ये तकरीबन 1.5 साल से मुझे प्रॉब्लम थी और न्यूरो सर्जन के पास मैं मतलब 7-8 महीने इलाज करवाया मैंने। ठीक है। और बाकी भी जो देसी इलाज होते हैं, ठीक है। मतलब मोरे चढ़वाना वगैरह, वो कराया था, लेकिन कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। ठीक है। पेन किलर खाता था तो उससे फ़र्क तब तक रहता था जब तक पेन किलर खाता हूँ। ठीक है, हमारा कैसे पता चला आपको? आपका मैंने फेसबुक पे देखा था, ठीक है। ऐड देखा था, तो फिर हम आए आपके पास। ठीक है, तो आपको क्या रिजल्ट्स मिले? अब आप कैसा फील कर रहे हैं? मैं बिल्कुल लाइट फील कर रहा हूँ, ठीक मेरा है। जिस्म बिल्कुल हल्का है। ठीक है। और मैं 100 में से तकरीबन 90% मैं अपने आप को ठीक महसूस कर रहा हूँ। अल्लाह आपको सेहत दे। आमीन। लोगों के लिए आप कोई मशवरा देना चाहें तो दे लोगों सकते के लिए मेरा यही मशवरा है कि बजाय अपना टाइम ज़ाया करने के और मेडिसिन वगैरह खाने के, पेन किलर खाने के या ऑपरेशन करवाने के, बेहतर है कि आप सर के पास आएँ। इनका इलाज बहुत अच्छा है और इनका जो अमला है वो भी बहुत अच्छा है, बहुत कोऑपरेटिव है और अल्लाह बहुत। आपको सेहत दे। तो जज़ाकल्लाह। हमें याद रखें, बहुत मेहरबानी। थैंक यू। जज़ाकल्लाह। थैंक यू।